एक छोटे से गांव में, जिसे चांदनीपुर कहते थे, एक खूबसूरत लड़की रहती थी जिसका नाम आस्था था। आस्था के चेहरे पर हमेशा एक प्यारी सी मुस्कान रहती थी और उसकी आंखें जैसे चांद की तरह चमकती थी। वह बहुत ही नेकदिल और स्नेही थी। गांव के लोग उसकी अच्छाइयों की तारीफ करते नहीं थकते थे। आस्था के दिल में एक छुपा सपना था। एक दिन उसे सच्चे प्यार की तलाश थी, लेकिन उसके गांव में ज्यादातर लोग उसकी शादी के लिए बहुत ही पारंपरिक थे और वे चाहते थे कि उसकी शादी भी उनके ही गांव के किसी लड़के से हो। इसी गांव के एक कोने में एक होशियार और समझदार लड़का रहता था जिसका नाम आदि था। आदि शहर में पढ़ाई करने के बाद गांव लौटा था और वह बहुत ही कुशल और उदार व्यक्तित्व का मालिक था। उसकी आंखों में एक अलग ही चमक थी और उसका दिल भी उतना ही बड़ा था। एक दिन गांव में मेला लगा था। आस्था और आदि की मुलाकात पहली बार उस मेले में हुई। आस्था मेले में घूम रही थी और अचानक उसकी नजरें आदि पर पड़ी। आदि भी मेले की चहल पहल में खोया हुआ था। दोनों की नजरें मिली और एक अजीब सी बात हुई, जैसे वे एक दूसरे को पहले से जानते हों। आस्था और आदि ने एक साथ मेले की सैर की। आदि ने आस्था को उसके पसंदीदा झूला पर बैठाया और दोनों ने हंसी मजाक करते हुए मेले की सारी चीजों का आनंद लिया। आस्था की मासूमियत और आदि की समझदारी ने दोनों के बीच एक अजीब सा जादू पैदा कर दिया। जब मेला खत्म हुआ तो आदि ने आस्था से कहा, मैं तुम्हें हर रोज इस तरह से खुश देखना चाहता हूँ। क्या तुम मेरे साथ हमेशा के लिए इस तरह की खुशियां बिताना चाहोगी? आस्था ने शर्माते हुए कहा, मैंने भी हमेशा अपने सपनों में ऐसा ही प्यार देखा है। क्या तुम सच में मेरे साथ रहना चाहते हो? आदि ने आस्था की आंखों में झांकते हुए कहा, मैंने तुम्हारे साथ हर पल बिताने का वादा किया है। उसके बाद आदि और आस्था ने अपने परिवारों से बात की और दोनों के परिवारों ने भी उनकी खुशियों को स्वीकार कर लिया। उन्होंने अपनी शादी की तैयारी शुरू की और पूरे गांव ने उनके मिलन की खुशी मनाई। शादी के दिन आस्था और आदि ने एक दूसरे के साथ अपनी जिंदगी बिताने का संकल्प लिया। चांदनी रात में जब सितारे चमक रहे थे और पूरा गांव उनके खुशी में शामिल हो रहा था, आस्था और आदि ने अपने प्यार की शुरुआत की। इस तरह चांदनीपुर में एक सुंदर प्रेम कहानी का आरंभ हुआ, जिसमें आस्था और आदि ने मिलकर अपने सपनों की दुनिया बनाई और खुशियों से भरी जिंदगी बिताई।